काश तुमने देखी होती उसकी मन की वो खचोट। पास आते आते दूर छिटक जाना, तकिए में मुंह छुपाए कमजोर हो जाने का सुख, और उस सुख की शर्मिंदगी, उसे हमेशा तुम्हारा ख्याल रहता था, वो तुम्हारे बारे में ही बातें किया करती थी। तुम्हें परकोलेटर की कॉफी बहुत पसंद है, सब्जी में तुम्हें प्याज अच्छा नहीं लगता, तुम मिठाई के लिए एलर्जिक हो, बर्फ का पानी पीने से तुम्हारा गला खराब हो जाता है। कभी कभी ऐसा लगता था जैसे सजा दे रही हो मुझे, क्योंकि बात उसकी और मेरे बीच की थी साफ साफ। और अगर इतना ही घमंड है ना अपने रिश्ते पर, तो क्यों ना उसकी जंजीर बना के उसे अपने पैरों में रख लेते। के लिए कितनी जगहों से जुड़े हुए थे तुम। हम बेरीज नहीं चाहते थे क्योंकि वहां की पेस्ट्री तुम्हें बहुत पसंद थी। लॉन्ग ड्राइव के लिए पूना रोड नहीं, और डूबता सूरज देखने के लिए जुहू नहीं, रेंदेव नहीं, क्योंकि वहां तुमने प्रपोज किया था। उसे लगता था कि उसके पहले का तजुर्बा झूठा हो जाए, क्योंकि वो डूब नहीं पाती थी इन सब साथ में। चलते हिंडोलों की तरह ध्यान कभी एक बार इस तरफ तो कभी उस तरफ, तुम हमेशा मौजूद रहा करते थे। साड़ी के पल्लुओं पर तुम्हारी उंगलियों की छुअन, अंधेरे में दबे पांव चलने की आहट, बंद खिड़कियों के पीछे तुम्हारी आंखों की चिंगारी। मैं कभी जज्ब नहीं हो पाया उन लम्हों में, हमेशा रहती थी ये चुभन कि तुमने कल रात को उसको छुआ था, तुम आज रात को फिर उसे। और मैंने भी यही इल्जाम लगाया उस पर कि शायद वो अपनी शादी की उकताहट दूर कर रही हो मुझसे। सिर्फ एक साल से